मछली पकड़ते हुए दोनों को ये घड़ा दिखाई देता है। ये देखकर दोनों लड़के बहुत ज्यादा खुश हो जाते हैं और कहते हैं लगता है इसमें पुराने जमाने का खजाना होगा, चलो जल्दी से कहीं एकांत जगह पर देखेंगे। तभी नदी में नहाते हुए ये लड़का सब सुन लेता है और अपने दोस्तों से आकर कहता है इन दोनों को करोड़ों का खजाना हाथ लगा है। और ये सब लोग मिलकर दोनों लड़कों को चारों तरफ से घेर लेते। फिर ये लड़का कहता है भाई इसमें हमारे दादाजी की अस्थियां हैं, हम दोनों इन्हें नदी में बहाने जा रहे थे। तभी ये सब लोग मिलकर दोनों को मारने लगते हैं और फिर दोनों को भगाने के बाद घड़े से जो निकला वो देखकर आपका दिमाग खराब हो जाएगा। लेकिन उसके पहले अयोध्या मंदिर बनने से जो लोग खुश हैं वो वीडियो लाइक करके कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखना। अंत में घड़े से तो एक पर्ची निकलती है जिसमें लिखा था लालचियो तुम लोग कुत्तों की मौत मरोगे।